वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज हम ऐसे लेक पर आए हैं जहाँ पर बहुत सारे लोटस हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए यहाँ पर कितने सारे लोटस हैं। और गाइस, यहाँ पर एक फेस्ट भी चल रहा है जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज का है। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ।